अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि लास्ट पे जब हम बहुत सारे प्लूरल्स ऐसे होते हैं जिनके आखिर पे एस आता है तो वो हर दफ़ा सीन की आवाज़ नहीं देता बल्कि 3 तरह की आवाज़ देता है, जिसमें यानी सीन की आवाज़ देता है या जी की आवाज़ देता है या इज़ की आवाज़ देता है। ठीक है, तो वो कब कब यानी ये फ़र्क होता है, थोड़ा सा इस चीज़ को समझ लें। यानी अगर जो वर्ड है ना उसके आखिर पे बी डी जी एल एम एन आर ओ या वी, इनमें से किसी कंसोनेंट या वावल, इनमें से किसी की साउंड आ रही है जो वर्ड है उसके आखिर पे, और उसके बाद फिर एस लगा हुआ है, यानी एस से पहले इनमें से कोई एक वर्ड है, सॉरी लेटर है, तो फिर वो जो एस होगा वो जी की आवाज़ देगा। ज, जैसे कि ग्रैब्स, रॉड्स, स्टिंग्स, माल्स, रूम्स, स्पून्स, इस तरह के वर्ड्स, यानी आखिर पे ज की आवाज़ निकल रही है। अब जिन वर्ड्स के आखिर पे एफ के पी टी इनमें से कोई लेटर हो और उसके बाद एस हो तो वो एस सी की आवाज़ यानी सीन की आवाज़ देगा। सी, जिस तरह यानी किसी पाइप से गैस निकलने की वॉइस होती है। तो मिसालें हैं जी, कफ्स आखिर पे, यानी ज़रूरी नहीं है एफ़ मौजूद हो, एफ़ की आवाज़ भी आ रही है, फ की आवाज़ आ रही है, उसके बाद अगर एस है तो उसने सीन की आवाज़ देनी है। कफ्स, पार्क्स, शॉप्स, रूट्स, बाथ्स, इन सब में यानी कि लास्ट पे सीन की आवाज़ दे रहा है एस। उसके बाद ये कुछ हैं जिनमें एस आने से पहले जो लेटर्स हैं वो लास्ट पे जो स यानी सीन की आवाज़ दे रहा हो, या टी या डी या जेड ज की आवाज़, इस किस्म की वॉइसेस एस आने से पहले आ रही हो। और अक्सर ऐसे वर्ड्स के आखिर पे ई भी होता है, जैसे चॉइसेस। फिर ऐसे अगर कोई होते हैं ना लेटर्स, तो आखिर पे जो एस आएगा वो इज़ की आवाज़ देगा, इज़। जैसे चॉइसेस, सिज, आखिर पे क्या है, इज़ की आवाज़ आ रही है। वॉचेस, जजेस, रोजेस। तो यानी ये कुछ मिसालों से मैंने आपको समझाया, यानी आखिर पे एस आता है तो वो 3 तरह की आवाज़ें देता है। सीन की आवाज़ देता है स, या जी की आवाज़ देता है, या इज़ की आवाज़ देता है। तो वो कब कब देता है, उससे पहले वाली लेटर्स या पहले वाली जो लास्ट साउंड होती है उसको हमने देखना होता है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। ये चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।